Yes. Good morning, student. I welcome to the class 10th. As you know that in class 10th, you have two books. One, we have already done. And second book is supplementary book, resolution. Book का नाम क्या है? Resolution. ये supplementary book है, यानी इसका आपको story type आपको कुछ दे रखा होगा. तो I chapter with the begin with the chapter 1, the thief story. About the author, अगर हम पहले पढ़े, तो Ruskin Bond की एक Indian और ऑथर ऑफ ब्रिटिश डिसेंट रस्किन बॉन्ड ने की ये स्टोरी है. ही लिव्स हिज अडॉप्टेड फैमिली इन लैनमोर. वो एक अडॉप्टेड फैमिली में रहते थे मसूरी इंडिया में. द इंडियन काउंसिल फॉर चाइल्ड एजुकेशन वो रिकगनाइज हिज रोल इन द ग्रोथ ऑफ द चाइल्ड लिटरेचर इन इंडिया. उनको चाइल्ड लिटरेचर के लिए कुछ इंपॉर्टेंस रोल दिया गया था. वो इंपॉर्टेंट ग्रोथ का एक पार्ट थी. ही वॉज अवॉर्डेड द साहित्य अकेडमी अवार्ड इन 1992 for Our Trees Still Grow in Dehra. His novel in English, he was awarded the Padma Shri in 1999 and the Padma Bhushan in 2014. So, summary is that the story is about two different people. One is thief of 15 year of age and other name is Max, approximately 25 year. तो अगेन दो पीपल की स्टोरी. 15 साल का बच्चा है और एक 25 साल का. वॉचिंग अ रेस्लिंग मैच समवेयर. एक रेस्लिंग मैच देख रहे हैं. द नेम ऑफ द पर्सन वॉचिंग मैन इज अनिल. जो मैच देख रहा है उस पर्सन का नाम क्या है? अनिल. द थीफ अप्रोचेस अनिल एंड स्टार्ट स्टॉकिंग टू हिम. थीफ जो है वो बातें करने लग जाते हैं. बिकॉज ही फील दैट ही हैड नॉट रॉब्ड एनीवन इन द पास्ट फ्यू डेज एंड थॉट दैट इट वुड बी ईजी टू रॉब अ सिंगल पर्सन लाइक अनिल. जो 15 साल का जो आदमी है उसने कभी अभी तक बहुत टाइम हो गया उसने चोरी नहीं की. तो जब अभी वो चोरी करने जा रहा है तो उसको लगा कि एक सिंगल आदमी है अनिल तो उसको चोरी करना बहुत ईजी होगा. दे वुड स्टार्ट टॉकिंग एंड अनिल आस्क द थीफ हिज नेम. The thief introduced himself as Hari Singh. जो चोर है उसने अपने आप का नाम क्या बताया? Hari Singh. This is not his real name. उसका real name नहीं है. As the name changes his name every month to escape his from the ex-employer or the police. वो हर month अपना name change करता था police वगैरह से बचने के लिए. Then they started talking about the wrestler and Anil was leaving when Hari called him. वो wrestlers वगैरह की बातें करने लग गए और Hari थोड़ी देर के लिए बाहर चला गया. And asked him if he could walk for Anil. और Anil ने क्या बोला Hari Singh को? क्या तुम मेरे लिए काम करोगे क्या? Anil said that he won't be able to pay him but could feed him if he knows how to cook. Anil ने बोला कि मैं उसको ज़्यादा पेमेंट नहीं वगैरह नहीं दे सकता लेकिन मैं तुम्हारे अगर मेरे लिए काम करोगे तो मैं तुमको खाना वगैरह दे सकता हूँ. राइट. Hari lied that he cook he knew how to cook. Anil took him Hari to his room and was above a sweet shop. Hari cooked a meal which was really bad because Anil did not eat it. Hari ne khana banaya lekin khana acha nahi bana aur Anil ne usko nahi khaya. Anil asked Hari to leave but he tried to please Anil. Anil ne Hari ko bola ki tum yahan se chale jao lekin Hari ne usko request ki ki please mujhe yahan pe rakh liya jaye. Hari smiled his most attractive way and Anil could not stop laughing at him. Hari bahut attractive way mein smile kiya to Anil ne bhi usko rok liya. Anil agreed to teach Hari how to cook. Anil ne Hari ko khana banana bhi sikhaya. Write full sentences and add a number. उसको पढ़ना भी सिखाया. Hari was grateful as he knew that there would be no limit to rob people once he learn how to read and write. जब Hari को पता चल गया कि अगर मैं पढ़ लिख लूँगा तो मुझे चोरी करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी या फिर कोई लिमिट नहीं होगी मेरे पास और न्यू वे आ सकते हैं. The narrator used to like working for Anil as he used to make him tea in the morning. जो Hari Singh है वो उसके लिए सुबह उठ के चाय वगैरह बनाता और वो दोनों आपस में enjoy करते. Then go out to buy the groceries for the day. और Hari Singh शाम दिन भर का लिए कुछ खाने वगैरह का आइटम लेने चला जाता. He used to steal 1 rupee from the money that was given to him to buy the groceries every day. वो डेली क्या करता? 1 rupee अपने सामान से ग्रॉसरी आइटम में से चुरा लेता था. अनिल न्यू दैट ही यूज टू स्टील बट ही डिड नॉट माइंड. अनिल को पता था कि वो डेली 1 rupee कम देता है बट उसने अनिल ने कोई माइंड नहीं किया. अनिल यूज टू मेक मनी बट द इरेगुलर वर्क. इरेगुलर वर्क यानी छोटे मोटे कामों के लिए उसको अपने जीविका चलाता इन लाइवलीहुड चला. अनिल के पास में कोई प्रॉपर वर्क नहीं था लेकिन वो छोटे मोटे काम करके अपनी अर्निंग कर रहा था. समटाइम ही यूज टू बोरो मनी एंड द अदर डे वेन ही हैड मनी
ही कुड बी लैंडिंग टू इट टू अदर पीपल, यानी या तो खुद बोरो करता या दूसरे लोगों से मांग के काम चलाता, या कुछ जब उसके पास खुद के पास पैसे होते तो दूसरे लोगों को लैंड भी कर देता था। वेन एवर ही यूज्ड टू गेट मनी ही वुड गो आउट विद हिज फ्रेंड टू सेलिब्रेट, जब भी पैसे होते तो फ्रेंड के साथ इंजॉय करने चला जाता। वन डे अनिल केम इन एंड विद अ बंडल ऑफ नोट्स, अनिल एक बार आया उसके हाथ में बहुत सारा पैसा था, एंड टोल्ड हरी दैट ही हैड सोल्ड अ बुक टू अ पब्लिशर, और हरी को बताया कि मैंने एक अच्छी बुक मैंने पब्लिशर को बेची है। एट नाइट ही कैप द मनी सेफली अंडर द मैट्रेस ऑफ द बेड, उसने क्या करा गद्दे के नीचे पैसे रख दिए। हरी रियलाइज दैट इट हैड बीन वर्किंग फॉर अनिल फॉर मोर देन अ मंथ एंड हैड नॉट स्टोलन एनीथिंग अपार्ट फ्रॉम द 1 रुपी दैट ही कैप्ट एवरी डे फ्रॉम द ग्रॉसरी मनी। अनिल को पता चल गया कि भाई मैंने एक महीना हो गया कुछ भी नहीं चुराया, तो अब मेरे पास अच्छा मौका है, मैं इसको पैसे चुरा कर ले लेता हूँ। हरी हैड मैनी चांसेस टू स्टील as he had the key of the room as well, but he was surprised with the amount of trust Anil had on him as he had never seen as a trusting man in his life. Anil kabhi bhi उसके ऊपर कोई डिस्ट्रस्ट नहीं पता था, कोई विश उसके अनिल उस पर पूरा विश्वास रखता था, और हरी सिंह को भी पता है कि मैं यहाँ से कभी भी चोरी करके जा सकता हूँ, लेकिन वो उसका विश्वास नहीं तोड़ना चाहता था। दिस ट्रंक सिंह वॉज प्रिवेलिंग फ्रॉम द रॉबिंग अनिल एंड हरी थॉट दैट Robbing a careless man like Anil did not make much difference because he might not even notice that he had been robbed and that could take out all the fun from the work. अनिल बहुत अलग सा इंसान था, और हरी सिंह ने देखा कि अगर ऐसे आदमी को से चोरी करना कोई बड़ी बात नहीं, कब उसको पता भी नहीं रहेगा कि मेरे घर में कोई चोरी हुई है। देन ही थॉट ऑफ स्टीलिंग अनिल्स मनी एंड जस्टिफाइड हिमसेल्फ एज इफ इट हैड बीन डिड नॉट स्टील मनी फ्रॉम अनिल देन ऑल्सो ही वुड वेस्ट इट ऑन हिज फ्रेंड एंड ऑल्सो। हरी सिंह ने देखा कि अगर मैं चुराऊंगा नहीं तो शायद अनिल उसके पैसे को अपने फ्रेंड के साथ इंजॉय करके वेस्ट भी कर सकता है। अनिल डिड नॉट पे हिम फॉर द वर्क दैट ही हैड, अनिल ने उसको कभी पेमेंट वगैरह नहीं दिया, तो अनिल हरी ने सोचा कि भैया मेरे पास वो पैसा चुरा कर मुझे चले जाना चाहिए। हरी देन वोक अप एट द नाइट एंड क्वाइटली क्रॉल्ड एट द अनिल बेड, हरी रात को उठा और अनिल के बेड के पास गया। ही स्टील द मनी एंड डिसाइडेड टू लीव द सिटी ऑफ द लखनऊ एक्सप्रेस दैट डिपार्टेड एट 9:30, उसने पैसे चुराए और ट्रेन से भागने की कोशिश करी। व्हेन ही रीच्ड द स्टेशन द ट्रेन हैड स्लोली स्टार्टेड मूविंग फ्रॉम द प्लेटफॉर्म से रवाना भी हो गई। ही कुड इजीली कॉट द ट्रेन बट ही हेजिटेटेड एंड हिमसेल्फ डिड नॉट नो द रीज़न फॉर इट, वो इजीली चोरी कर सकता था लेकिन उसने चोरी करना संभव नहीं समझा। बिफोर इट हैड रीच द स्टेशन ही काउंटेड द मनी एंड इट वॉज 600 रुपीज इन 50 रुपी नोट, 600 रुपीज से 50 रुपीज के नोट तो थे सारे। ही कुड लिव अ लैविश लाइफ इन 2-3 वीक्स फॉर सो मच मनी, उसने सोचा कि 2-3 वीक मेरे अच्छे से लाइफ बीत जाएगी। आफ्टर द ट्रेन हैड स्टार्टेड हरी वॉज ऑल्सो अलोन ऑन द ट्रेन स्टेशन, रेलवे स्टेशन पर बिल्कुल अलग था, अकेला था। ही वॉज लेफ्ट विथ नो प्लेस टू स्लीप एट नाइट, अब पूरी रात वो कहाँ पर सोए, बहुत तो डर गया था। द ओनली पर्सन ही न्यू वॉज अनिल एंड ही वॉज लूटेड हिम एज वेल, उसके पास जो अभी रात बिताने का सिर्फ एक ही पर्सन था और उसको भी क्या करा उसने लूट लिया। ही सैट ऑन द बेंच इन अ पार्क एंड हैज स्टार्टेड टू रेन, बेंच पे बैठा और बहुत तेज बारिश होने लग गई। ही सैट डाउन अंडर द क्लॉक टावर देन ही रियलाइज दैट द नोट्स गॉट वेट, क्लॉक टावर के नीचे बैठा लेकिन हरी सिंह को रियलाइज हुआ कि सारे नोट क्या हो गए हैं, गीले हो गए हैं। He realized that learning how to read and write would help him to get much more respectable and honest job which would pay him much more than these few hundred rupees. Anil Singh ki jo padhai लर्निंग का जो स्किल्स था जब हरी सिंह ने सीख लिया तो उसको लगा कि यार चोरी करने से तो बेटर था कि मैं और कुछ सीख जाता। देन ही डिसाइडेड टू गो बैक टू अनिल हाउस, और उसने क्या डिसाइड किया कि मैं अनिल के घर पर वापस चला जाता। ही रीच द रूम एंड प्लेस द मनी बैक, वो चुपचाप रूम में गया और पैसे वापस वहीं के वहीं रख दिए। नेक्स्ट मॉर्निंग ही वोक अप अ बिट लेट एंड अनिल हैड ऑलरेडी मेड हिज टी, हरी सिंह नेक्स्ट मॉर्निंग लेट उठा और अनिल ने चाय वगैरह बना दी थी। अनिल गेव अ 50 रुपी नोट टू हरी एज ही हैड गॉट पेड फॉर सम वर्क एंड ही वुड बी पेड रेगुलरली, अनिल ने डिसाइड किया कि मैं तुम्हें रेगुलरली पेमेंट दूंगा जैसा कि अब उसने डिसाइड किया। हरी टुक द नोट इन हिज हैंड एंड रियलाइज दैट द नोट वॉज स्टिल वेट फ्रॉम द रेन लास्ट नाइट, अनिल ने पैसे लिए और उसने देखा कि अभी भी नोट गीला है क्योंकि पूरी कल रात बारिश में नोट गीला हो चुका था। हरी रियलाइज दैट द अनिल हैड कम टू नो अबाउट दिस मिस डीड
बट देर वॉज नो सैडनेस एंगर और गिल्ट इन इज माइंड. अनिल को सब पता चल गया था कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हुई है, लेकिन हरी सिंह को थोड़ा गिल्ट वगैरह फील हो रहा था. द नरेटर स्माइल्ड इन अ ब्यूटिफुल वे एंड इट वॉज द जेन्युइन हैप्पीनेस एज ही न्यू दैट ही हैड सेव्ड हिमसेल्फ फ्रॉम द रॉन्ग रोड. हरी सिंह को रियलाइज हो गया कि जो रॉन्ग वे मैंने चूज़ किया था वो अब मुझे चूज नहीं करना चाहिए. सो यू हैव टू रीड द समरी एंड यू हैव टू डू वर्ड मीनिंग इन योर क्वेश्चन एंड आंसर. थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे बेटा. बाय बाय.